अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हकीम मोहम्मद फ़ुरक़ान उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात बहुत अच्छे से होंगे, जहाँ भी होंगे बहुत मौज मस्ती में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो दोस्तों, मैं लाया हूँ आपके लिए एक बेहतरीन मुजर्रब आसान घरेलू इलाज जिसका नाम है सर्दी ज़ुकाम का। बहुत ही आसान सिंपल घरेलू इलाज। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो लाल कलर का बटन दबा करके हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने का कोई भी चार्ज नहीं करता है, साथ में बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर जो घरेलू नुस्खा नजर आ रहा है बहुत ही बेहतरीन मुजर्रब है सर्दी जुकाम को जड़ से मिटाने के लिए। तो दोस्तों जो है, अगर किसी बच्चे या बड़े को जो है सर्दी जुकाम रहता हो जिसकी वजह से जो है बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ती हो, बार बार नाक आती रहती हो, हर तरह की कोशिशों के बावजूद भी जो है इफाका नहीं मिलता हो, आप परेशान हो चुके हैं, किसी महफिल या मीटिंग में जो है जाने से शर्म महसूस करते हो, सर्दी में हो या ज़ुकाम या गर्मी में हो, किसी भी मौसम में जो है ज़ुकाम नहीं जाता हो, तो अब जो है घबराने की ज़रूरत नहीं। इस आसान घरेलू नुस्खे से जो है आपको आराम मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन सिंपल है। तो दोस्तों, उसके लिए जो है आपको 50 ग्राम आपको जो है अदरक की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और उसके बाद में दूसरे नंबर पर जो है दोस्तों आपको जो है 75 ग्राम जो है आपको दोस्तों बादाम आपको लेना है। लगभग 100 ग्राम जो है दोस्तों आपको जो है शहद लेना है, ठीक है। 100 ग्राम शहद, 75 ग्राम बादाम और कम से कम 50 ग्राम आपको अदरक, 25 ग्राम जो है आपको काली मिर्च आपको लेनी है जो सब्जी के अंदर जो है यूज़ की जाती है। इन तमाम आइटम को जब आप ले लें तो दोस्तों जो है अदरक को जो है आप बारीक काट लें। बारीक काटने के बाद में जो है सही तरीके से पहले इसको साफ़ कर लें, फिर इसको बारीक काट लें। बारीक काटने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, इसको खलबत्ते के अंदर या ग्राइंडर के अंदर इसको जो है हल्का बारीक, थोड़ा बारीक, आप इसको ज़्यादा बारीक भी ना करें, हल्का बारीक आप इसको कर लें। फिर उसके बाद में दोस्तों आपको जो है दूसरे नंबर पर जो है आपको जो आपने 75 ग्राम जो बादाम लिए हैं, 75 ग्राम बादामों को भी जो है दोस्तों आपका इसका जो है पाउडर आपको बना लेने का है। काली मिर्च जो आपने 25 ग्राम ली है, 25 ग्राम काली मिर्च का भी जो है आपको पाउडर बना लेने का है। फिर उसके बाद में आपके पास रहेगा 100 ग्राम शहद। वो तीनों चीज़ें बादाम, काली मिर्च, बाद में जो है ये अदरक है ना जो आपने पीस कर रखा, ग्राइंडर किया है, उन तमाम चीज़ों को आपको जो है शहद के अंदर जो है आपको मिला देने का है। इस तरीके से इसकी चटनी आपको बना लेने की, एक माजून टाइप ये बन जाएगा। अब आपकी दवा तैयार है। तरीका सुन लीजिएगा। तो तरीका ये रहेगा दोस्तों, 1 चाय का चम्मच सुबह को आपको लेना है और 1 चाय का चम्मच आपको रात को सोते वक्त में लेना है। 15 दिन इसी तरीके से दोस्तों आपको यूज़ करना है। 15 दिन के अंदर कैसा भी ज़ुकाम, कितनी भी पुरानी ज़ुकाम, चाहे साल भर से हो, 2 साल से हो या 50 साल से हो या 20 साल से हो, कितनी भी पुरानी ज़ुकाम हो, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ 15 दिन के अंदर जो है आपकी ज़ुकाम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। दोबारा कभी आपको ज़ुकाम नहीं होगी। सर्दी की वजह से हो या गर्मी की वजह से हो, कोई से भी मौसम में हो, आप इसको इस्तेमाल करा सकते हैं। और इस नुस्खे की ख़ास बात यह है कि दोस्तों जो है छोटे बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस्तेमाल कौन नहीं कर सकते? जिन लोगों को शुगर की शिकायत है वो लोग इसको जो है इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है। आप सभी हज़रात जो इसको इस्तेमाल कीजिएगा, फ़ायदा उठाइएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अगर पसंद आई तो हमारे नए आने वाले मेहमानों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को लाल कलर का बटन दबा करके ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ मौजूद वाला आइकन यानी कि घंटे का बटन ज़रूर दबा दें। हमारी जो मेहनत का फल है वो आपके लाइक के बटन पर दबाना है। सवाब की नीयत से इस वीडियो को आपके दोस्तों के साथ आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर कर देना। अगर आप हमसे किसी नुस्खे के ताल्लुक से अगर पूछना अगर चाहते हैं या किसी मर्ज़ के ताल्लुक से अगर पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स के अंदर हमें ज़रूर लिख करके जो है हमसे सवाल करना। हम आपके सवाल का इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़रूर जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो हम दुआ करते हैं कि आप जहाँ भी रहें खुशहाल रहें, अल्लाह ताला आपके और आपके परिवार की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।